morning. I am Dr. Ulhas Mahajan, cardiologist and diabetologist, working as a consulting physician at यूरेका हॉस्पिटल इंदौर। आज हम जिस बारे में बात करने वाले हैं उसका विषय है वायरल के बाद की खांसी। यह हफ्तों तक क्यों चलती है और इसका इलाज कैसे करें। इसके परिचय के बारे में यदि मैं बात करूं तो वायरल संक्रमण होने के बाद आपको बुखार तो चला जाता है, दर्द भी गायब हो जाता है और आपको लगता है कि आप सामान्य हो गए हो, लेकिन फिर यह खांसी हफ्तों कभी कभी महीनों तक चल सकती है और शुरुआती बीमारी ठीक होने के काफी समय बाद तक भी बनी रह सकती है। डॉक्टर अक्सर इसे वायरल के बाद की खांसी या पोस्ट वायरल कफ भी बोलते हैं। आज हम इस बारे में बात आम अक्सर और परेशान करने वाली घटना के बारे में जानेंगे। वायरल के बाद की खांसी या पोस्ट वायरल कफ यह इतने लंबे समय तक क्यों रहती है, किस प्रकार के संक्रमण इसके कारण बन सकते हैं, यह कैसा महसूस हो सकता है और सबसे महत्वपूर्ण बात, इससे राहत पाने के लिए आप क्या कर सकते हैं। इन सब बारे में अभी अपन जानकारी हासिल करेंगे। सबसे पहले मैं बताना चाहूंगा कि वायरल के बाद की खांसी क्या है। तो वायरल के बाद की खांसी या पोस्ट वायरल कफ एक ऐसी खांसी है जो सर्दी या फ्लू जैसे वायरल श्वसन संक्रमण के ठीक होने के बाद भी काफी समय तक बनी रहती है। डॉक्टर आमतौर पर इस खांसी को वायरल के बाद की खांसी जो शुरुआती संक्रमण के ठीक होने के 3 हफ्ते के ज्यादा समय तक रह सकती है, इसे कहते हैं। वायरल के बाद होने वाली खांसी लक्षण क्या है और हफ्तों तक क्यों रहती है, यदि अपन इसके बारे में बात करें तो वायरल के बाद होने वाली खांसी हर व्यक्ति में अलग अलग हो सकती है। जैसे कुछ लोगों में सूखी खांसी होती है, कुछ लोगों में बलगम या कफ निकलता है, या दूसरों को बलगम वाली खांसी भी हो सकती है। जिससे बलगम निकलता है उसे अपन बलगम वाली खांसी कहते हैं, और कुछ वाले जो है वो ड्राई कफ कहते हैं। हफ्तों तक रहने वाली खांसी से अन्य परेशान करने वाले लक्षण भी हो सकते हैं, जैसे कि लगातार खांसी होने से गले में खराश या जलन होना, आपकी आवाज भी भारी हो सकती है, आपको बार बार गला साफ करने की जरूरत भी पड़ सकती है। शोधकर्ताओं के द्वारा ये पूरी तरह से अभी मालूम नहीं कर पाए हैं कि श्वसन संक्रमणों के बाद भी ये खांसी बनी क्यों रहती है, लेकिन उनके पास में कुछ परिकल्पनाएं हैं। ऐसा लगता है कि यह इस बात को संबंधित है कि संक्रमण आपके वायुमार्ग और आपके शरीर की खांसी की प्रतिक्रिया को कैसे प्रभावित करता है। एक संभावना यह भी बताई जाती है कि वायरस से लड़ने के लिए आपके शरीर की संक्रमण के प्रति सूजन प्रतिक्रिया, जो कि सामान्यतः हर खांसी के बाद में होती है, आपके वायुमार्ग की परत को कुछ अस्थायी नुकसान या जलन पैदा करती है, और इस कारण से इस संबंध में वायरस चले जाने के बाद भी यह जलन कुछ समय तक आपको खांसी की प्रतिक्रिया को ट्रिगर कर सकती है या करती रहती है। एक अन्य सिद्धांत तो यह भी है कि संक्रमण के बाद आपकी खांसी की प्रतिक्रिया की संवेदनशीलता बढ़ जाती है और वायरस द्वारा लगातार उत्तेजित होने के बाद आपकी खांसी की प्रतिक्रिया अत्यधिक प्रतिक्रियाशील हो सकती है, जिससे सामान्य से ज्यादा आसानी से खांसी आ सकती है, भले ही वायरस या जलन ज्यादा न हो। वायरल के बाद खांसी पैदा करने वाले संक्रमण, वायरस के बाद खांसी एक श्वसन संक्रमण से शुरू होती है। कई सामान्य बीमारियां खांसी छोड़ सकती है। तो अपन अभी देखेंगे कि कौन सी बीमारियां हैं जो कि संक्रमण के बाद में खांसी छोड़ सकती है, जिसमें कि सबसे पहले है इन्फ्लुएंजा या फ्लू। फ्लू एक आम संक्रमण वायरल इन्फेक्शन है। यह वायरस के संक्रमित व्यक्ति के खांसने, छींकने या यहाँ तक कि बात करने पर भी बूंदों के माध्यम से आसानी से फैलता है। आप उन सतहों को छूने से भी वायरस पकड़ सकते हैं जिन्हें उस व्यक्ति ने या उस पेशेंट ने छुआ है, और फिर उसे आप यदि अपने मुंह पे, आंखों पे या नाक को छूते हैं तो आपको यह संक्रमण लग सकता है। सूखी लगातार खांसी फ्लू का एक सामान्य लक्षण है। हालांकि ज्यादातर लोग कुछ दिनों से लेकर कुछ हफ्तों में ठीक हो जाते हैं, लेकिन कभी कभी खांसी बनी रह सकती है। लक्षण शुरू होने से लगभग 1 दिन पहले से ही आप फ्लू से संक्रमित हो जाते हैं, क्योंकि लक्षण 1-2 दिन के बाद में भी आना चालू होते हैं। ये लक्षण है आपको 5 से 7 दिनों तक इसे आप फैला भी सकते हो। तो ये लक्षण आपको 5 से 7 दिन तक रह सकते हैं। इसके लिए बीमार होने पर घर पर रहना उचित है, जिसके कारण से आप बाकी लोगों को इसको नहीं फैला सकते, और या तो यदि आपको जाना ही है तो आप मास्क का इस्तेमाल कर सकते हो। फ्लू के बाद में दूसरा इन्फेक्शन है सामान्य सर्दी। जो सामान्य सर्दी ऊपरी श्वसन पथ का एक और आम वायरल इन्फेक्शन है, जो 200 से ज्यादा विभिन्न वायरसों के कारण होता है। वयस्कों में साल में औसतन 2 या 3 बार सर्दी जुकाम होना बहुत
कॉमन है, स्वाभाविक है। सर्दी के लक्षण लगभग 7 से 10 दिनों तक रहते हैं। क्योंकि ये वायरल संक्रमण होता है, इसलिए इसके अंदर बहुत ज्यादा एंटीबायोटिक्स काम नहीं करती है और 5वें दिन के आसपास में यह सिम्टम्स चरम पे रहते हैं। ब्रोंकाइटिस या तीसरा जो इन्फेक्शन अपन कह सकते हैं फ्लू और सामान्य सर्दी के बाद में, वो रहता है ब्रोंकाइटिस। ब्रोंकाइटिस तब होता है जब आपके फेफड़ों तक हवा पहुंचने वाली नलिकाओं, जिसको अपन ब्रोंकियल नलिकाएं बोलते हैं, वह सूज जाती है, जिसमें कि बलगम जमा हो जाता है। यह अक्सर सर्दी या फ्लू के बाद में शुरू होता है। खांसी ब्रोंकाइटिस का एक प्रमुख लक्षण है। यह सूखी शुरुआत कर सकती है और फिर बलगम के साथ बलगम बनाने लग जाती है। बलगम मोस्ट ऑफ द टाइम्स यूजुअली सफेद रहता है, मगर ये कभी कभी हरा या पीला भी हो सकता है, जो कि ये बताता है कि आपको सेकेंडरी इन्फेक्शन के संकेत बताता है। तो यह आपका यह भी बताता है कि आपकी जो प्रतिरक्षा प्रणाली है वह ठीक से काम नहीं कर रही है, इसीलिए आपको सेकेंडरी इन्फेक्शन भी हो रहा है। तीव्र ब्रोंकाइटिस वाली खांसी 10 दिनों से लेकर 3 हफ्ते तक भी रह सकती है। इससे ज्यादा समय तक रहने पर यह वायरल बात की खांसी कहलाती है। चौथी बीमारी, जिसको अपन निमोनिया कहते हैं। निमोनिया एक संक्रमण है जो आपके फेफड़ों को वायु कोशिकाओं में सूजन पैदा करता है, जिसके तरल मवाद भरकर सांस लेना मुश्किल हो जाता है। निमोनिया वायरस, बैक्टीरिया या कवक के कारण हो सकता है। तो ये निमोनिया डिफरेंट टाइप से हो सकता है। कुछ वायरस के कारण से हो सकता है, कोई फंगल के कारण से भी हो सकता है, कोई बैक्टीरिया के कारण से भी हो सकता है। और वायरल और बैक्टीरियल निमोनिया संक्रामक हो सकता है, जो हवा में मौजूद बूंदों के माध्यम से फैलता है। खांसी, जिसमें कभी कभी कफ भी निकलता है, यह एक सामान्य लक्षण है। यहाँ तक कि हल्के रूप में भी जिसे वॉकिंग निमोनिया कहा जाता है। तो अपन देखा अभी कि फ्लू, सामान्य सर्दी, ब्रोंकाइटिस और निमोनिया के बाद में तीसरा पांचवा जो एक बीमारी है उसको अपन कहते हैं क्रूप। तो ये क्रूप जो एक बीमारी ऐसी है कि जिसमें एक वायरल इन्फेक्शन स्थिति है, जो ज्यादातर छोटे बच्चों में देखने में आती है, प्रभावित करती है, जिसमें स्वर रज्जु के आसपास सूजन आ जाती है या लैरिंक्स के आसपास में सूजन आ जाती है, जिससे कि सांस लेने में कठिनाई होती है। यह एक विशिष्ट प्रकार की खांसी होती है जो सील के भौंकने जैसी आवाज आती है। कई सामान्य सर्दी जुकाम के वायरस क्रूप का कारण बन सकते हैं और जब खांसी के दौरान संकुचित स्वर रज्जु से हवा गुजरती है तो यह भौंकने जैसी आवाज पैदा करती है। सांस लेने पर स्ट्राइडर नाम एक ऊंची सीटी जैसी आवाज भी निकल सकती है। छठी बीमारी अपन बोल सकते हैं ब्रोंकियोलाइटिस। ब्रोंकोलाइटिस एक वायरल संक्रमण है जो आपके फेफड़े के सबसे छोटे वायु मार्गों, जिसको हम ब्रोंक्यूल्स कहते हैं, में सूजन पैदा करता है। यह छोटे बच्चों में सबसे आम है, लेकिन वयस्कों में भी यह प्रभावित कर सकता है। ब्रोंकोलाइटिस सर्दी जुकाम की तरह ही शुरुआत होती है, मगर इसे बिगड़कर खांसी और गड़गड़ाहट, या जैसे अपन सांस छोड़ते समय सीटी जैसे आवाज आना, या अपन जैसे अस्थमा में भी जैसे बेकार आवाज आती है, उस प्रकार की आवाज आ सकती है, क्योंकि वायु मार्ग अवरुद्ध हो जाता है। सातवीं बीमारी है ग्रसनी शोथ। ग्रसनी शोथ गले के पीछे हिस्से, जिसमें ग्रसनी की सूजन है, जिसे आमतौर पर गले में खराश खराश के रूप में जाना जाता है। इससे खुजली और निगलने में कठिनाई भी हो सकती है। ग्रसनी शोथ अक्सर सर्दी, फ्लू या मोनोन्यूक्लियोसिस जैसे वायरल संक्रमणों के कारण से होता है। गले में खराश कभी कभी खांसी की प्रतिक्रिया को ट्रिगर कर सकता है। अब इसने 7 प्रकार की बीमारियों को बताने के बाद में मैं ये बताना चाहूंगा कि आपको डॉक्टर से कब मिलना चाहिए। यूजुअली ये देखा है कि जो वायरल इन्फेक्शन, जो छोटी मोटी खांसी होती है, वो अपने आप ही ठीक हो जाती है, बट यह जानना जरूरी है आपको कि चिकित्सा की सहायता कब लेना चाहिए। अगर आपकी खांसी गंभीर है या आपके खाने या सोने की क्षमता में बाधा डाल रही है, तो आपको डॉक्टर को तुरंत मिलना चाहिए। और कुछ हफ्तों के बाद में आपके लक्षण में सुधार नहीं हो रहा है, जैसे कि अपन मानते हैं कि 15-20 दिन तक आपकी खांसी बनी रह सकती है, पर यदि आपकी खांसी उससे भी ज्यादा समय तक रह रही है, तो आपको तुरंत डॉक्टर को बताना चाहिए। अगर आपकी खांसी 2 महीने से ज्यादा है, तो यह सिर्फ वायरल के बाद की खांसी न हो सकती है, और इसमें आपको डॉक्टर को बताना जरूरी है, जो कि आपको कई सीरियस बीमारी जैसे ट्यूबरकुलोसिस या मैलिग्नेंसी या कैंसर की बीमारी के लक्षण भी हो सकते हैं। वैसे समय आपको डॉक्टर को बताना जरूरी हो जाता है। यदि आपको बुखार, सांस लेने में तकलीफ, सीने में दर्द जैसे लक्षण दिखाई दे, और आपको यदि हरे या पीले रंग की बलगम या खून की खांसी दिखे, तो ये किसी और ज्यादा सीरियस बीमारी के लक्षण हो सकते हैं, और इसमें भी आपको तुरंत डॉक्टर को बताना चाहिए। आपका डॉक्टर सटीक निदान कर सकता है और यह पुष्टि कर सकता है कि यह पोस्ट वायरल इन्फेक्शन या पोस्ट वायरल खांसी नहीं है, बल्कि और किसी सीरियस बीमारी के लक्षण के कारण से खांसी आपको आ रही है, और इसका इलाज आपको उस हिसाब से
करना जरूरी है। इसको डायग्नोसिस करने के लिए क्या करेगा, डॉक्टर जो रहता है वो इस बीमारी को जांच करके ही उसको पकड़ सकता है, बीमारी को पता लगा सकता है कि कौन सी बीमारी आपको है। तो पोस्ट वायरल खांसी की मुख्य विशेषता इसकी अवधि है। जैसे मैंने बताया कि आपको 3 हफ्ते तक मैक्सिमम खांसी पोस्ट वायरल इन्फेक्शन के कारण से हो सकती है। यह शुरुआती वायरल बीमारी के खत्म होने के 3 हफ्ते से ज्यादा समय तक 3 हफ्ते तक रह सकती है। 3 हफ्ते के समटाइम्स ज्यादा भी रह सकती है। ये इसलिए जरूरी है क्योंकि इतने लंबे समय तक रहने वाली खांसी संभावित रूप से अन्य कारणों से भी हो सकती है, जिसके लिए अलग उपचार की आवश्यकता होती है। तो ये आपको देखना जरूरी है कि 3 हफ्ते तक यदि कोई खांसी चल रही है तो डॉक्टर ये जरूर देखेगा कि और किसी कारण से तो खांसी आपको नहीं आ रही है। यह मानने से पहले कि खांसी सिर्फ पोस्ट वायरल है, आप अपना डॉक्टर इन अन्य संभावनाओं को खारिज करना चाह सकता है, खासकर आपके लक्षण यदि गंभीर या बदल रहे हैं। यह सुनिश्चित करना जरूरी है कि आपकी खांसी किसी गंभीर बीमारी जैसे काली खांसी जिसकी एक विशिष्ट ध्वनि होती है, या लगातार न्यूमोनिया या अस्थमा या एसिड रिफ्लक्स या अन्य कोई बीमारी पुरानी बीमारी के कारण से तो नहीं है। निदान आमतौर पर एक विस्तृत इतिहास से शुरुआत होती है। इसमें आपको हिस्ट्री लेना, डॉक्टर पहले आपकी हिस्ट्री लेगी, इसको अपन इतिहास बता सकते हैं कि पहले से आपको बीमारी कौन कौन सी है। जिससे आप में डॉक्टर आपको पूछेगा कि आपको पिछले 1-2 महीने से कोई बीमारी तो नहीं रही है। इसके बाद एक शारीरिक परीक्षण किया जाएगा जो कि डॉक्टर अपने स्टेथोस्कोप से सुनता है, और जिसमें असामान्य सांस लेने की आवाज से पता लगाने के लिए स्टेथोस्कोप से आपकी फेफड़ों की जांच करता है। अगर कुछ भी असामान्य लगे या आपके लक्षण स्पष्ट न हो तो छाती का एक्सरे किया जा सकता है। कुछ खून की जांचें भी आपको करी जा सकती है, और संक्रमण की जांच के लिए बलगम का नमूना भी लिया जा सकता है। पोस्ट वायरल खांसी आमतौर पर निदान तब किया जाता है जब आपके हाल ही में श्वसन संक्रमण हुआ हो। आपको यदि खांसी 3 से 8 हफ्तों तक रही है तो आपकी छाती के एक्सरे में कोई महत्वपूर्ण लक्षण न दिखाई दे तो आप इसको बोल सकते हो कि भाई खांसी पोस्ट वायरल हो सकती है। जहां तक सवाल है उपचार का, यदि अपन अभी उपचार की बात करें तो ज्यादातर पोस्ट वायरल खांसी के बारे में अच्छी बात यह है कि ये समय के साथ अपने आप ठीक हो जाती है। 3 हफ्ते तक यूजुअली खांसी ठीक हो जाना चाहिए। आमतौर पर अपन ये देखने में आता है कि महीने 1.5 महीने के अंदर भी भीतर में पूरी तरह से ठीक हो जाना चाहिए। हालांकि अगर खांसी परेशान करने वाली है, नींद में खलल डाल रही है या आपका दैनिक जीवन को प्रभावित कर रही है तो आप राहत पाने के लिए कुछ उपाय कर सकते हैं, जिसमें कि दवाइयों का विकल्प रहता है। चिकित्सा विकल्पों में दवाई भी शामिल है। प्रिस्क्रिप्शन द्वारा सांस के द्वारा ली जाने वाली प्रीट्रोपियम जैसे एट्रोवेंट यह दवा है, यह वायुमार्ग को खोलने के लिए मदद करती है और बलगम को जमने से रोक सकती है। तो यह आपको इनहेलर के द्वारा या नेबुलाइजेशन के द्वारा दिया जाए। प्रिस्क्रिप्शन या नेबुलाइजेशन के द्वारा मुंह से ली जाने वाली या सांस के द्वारा ली जाने वाली कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स, ये दवाइयां भी आपको वायुमार्ग से किसी प्रकार की सूजन को कम करने में मदद करती है। तो कई बार आपको कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स की दवाई भी इनहेलर के द्वारा या नेबुलाइज के द्वारा दिया जाती है। ओवर द काउंटर यानी ओटीसी खांसी की दवाइयों में डेक्स्ट्रोमिथॉर्फन युक्त दवाइयां जो कि म्यूसिनेक्स डीएक्स या रोबिटासिन जैसी उत्पाद में पाई जाती है, आपकी खांसी की प्रतिक्रिया को रोककर काम करती है। ओटीसी एंटीहिस्टामाइन जैसे कि डायफेनहाइड्रामाइन, बेनेड्रिल जैसी दवाइयां नाक से पानी टपकने जैसे लक्षणों में मदद कर सकती है। ओटीसी डिकंजेस्टेंट जैसे सिडोइफिड्रिन युक्त दवाइयां नाक के मार्ग को साफ करने में मदद करती है, जिससे नाक में पानी टपकना और जुड़ी खांसी भी कम हो सकती है। इसके अलावा कुछ घरेलू उपचार भी अपन कर सकते हैं। जब आपको ठीक हो रहे हो और खांसी में कम होने का इंतजार कर रहे हो तो घरेलू उपचार के बारे में भी आपको आराम हो जा सकते हैं। जैसे कि गर्म तरल पदार्थ पिए, चाय या शोरबा बार बार खांसी के कारण गले में होने वाली जलन को कम करने में मदद कर सकता है। बलगम को पतला करने और उसे आसानी से साफ करने में भी मदद कर सकता है। ह्यूमिडिफायर का इस्तेमाल करें या भाप से भरा स्नान करें। हवा में नमी लाने के लिए आपकी श्वास नली को आराम मिल सकता है और बलगम ढीला हो सकता है, जिससे कि आपकी खांसी में कमी हो सकती है। गले में जलन पैदा करने वाली चीजें से बचे, उन चीजों से दूर रहे जो कोशिश करें जो श्वास नली में जलन पैदा कर सकती है, जैसे सिगरेट का धुआं। यह अप्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष दोनों तरफ से आपको परेशान कर सकता है और इसलिए आपको इसको पूरी तरह से अवॉइड करना चाहिए। या जैसे प्रदूषित हवा, इससे भी आपको तकलीफ हो सकती है। तो अब इस बारे में कुछ मुख्य बातें जो मैं आपको बताना चाहूंगा। पोस्ट वायरल खांसी आमतौर पर कुछ महीने में अपने आप से ठीक हो जाती है। इस बीच चिकित्सा उपचार और घरेलू उपचार राहत प्रदान कर सकते हैं। हालांकि अगर आपकी खांसी गंभीर है, ठीक नहीं हो रही है, 2 महीने से ज्यादा समय तक रहती है या इससे ज्यादा चिंताजनक लक्षण भी है तो उचित निदान और उपचार के लिए आपके डॉक्टर से मिलना जरूरी है। धन्यवाद।